अच्छा, मैं जहाँ रहती हूँ ना, वहाँ आस-पास में केक का दुकान नहीं है, तो मैंने ऐसे ही बात में हस्बैंड को बोला कि यहाँ पे तो आस-पास में कुछ है नहीं था, तो बोले स्विगी और ज़ोमैटो आता है, आराम से सब लोग मँगा सकते हैं। अगर तुम्हें कुछ करना है ऑर्डर तो कर ले सकती हो। तो 4-5 महीना हो गया इस बात को, तो मैंने ना इस केक को स्विगी से ही किया है। मेरे पास ऐप नहीं था, मैंने 2 दिन पहले डाउनलोड किया है, वहाँ से ऑर्डर किया है। और ये रोहान था ना, उसके सामने मैंने नहीं खोला। बच्चे हैं ना, वो बोलेगा मुझे दो काट के खाने के लिए। तो मैंने ना क्या किया, फ्रिज को पहले लॉक किया, क्योंकि वो फ्रिज भी खोल कर हमेशा दिखता रहता है। तो इसको लॉक कर दिया ताकि वो देखे ना। और यहाँ पे ना मैं रेडी हो गई। ऐसे तो मैंने नया कुर्ता ही पहना था, लेकिन वो ना वाइट वाइट अच्छा नहीं दिख रहा था, इसलिए मैंने ये सिंपल सा डाल लिया। और यहाँ पर केक रेडी कर दिया। हस्बैंड भी आ गए थे, फ्रेश होने के लिए गए थे, और बच्चों को भी मैं जल्दी जल्दी लेकर आई। फिर भी रूहान ना उसका